Good morning, students of class 5. Students, I am sure all of you are happy and healthy. Students, please take out your English grammar book and turn to page number 82 as I am going to start with unit 18, prepositions. Students, please take out your English grammar book and turn to page number 82 as I am going to start with unit 18, prepositions. Students, in my last video, I had completed the fifth exercise of unit 17, that is present and past continuous tense. And today I am going to start with unit 18, prepositions. Now, students, prepositions, first of all, you must know what are they. Prepositions are words that show relationship between a noun or a pronoun and some other words in a sentence. Beta, sentence mein agar noun hai, pronoun hai aur dusre words hai, so preposition relation batata hai ki un words mein kya relation hai. And preposition also tells us about the place or position of a noun or a pronoun. Kisi bhi noun ya pronoun ki place ya position kya hai, that also preposition tells us. Hai na? Jo in, on, under, between, among, of, to, these are all prepositions. Fine. Now, let's understand preposition with the example of a paragraph. Fine. Now, just look at this paragraph. Children are playing in the park. Now, this is the first sentence of the paragraph. Children are playing in the park. Children again noun, park again noun. So, where are the children playing? Ye do noun ke beech mein jo relationship batata hai, wo kaun sa word hai? In the park. Hai na? So, in is what? Preposition. It is showing the relationship between two nouns in a sentence and it is also telling us the place of children. Fine. So, in kya hai beta? Preposition. Now, look at the second sentence of the paragraph. A boy is climbing up a tree. Fine. Now, boy again noun, tree again noun. Where is the boy climbing? Up a tree. Up is again what? Preposition. Then, a girl is running towards the swing. Now, in this sentence, you can see girl and swing again two nouns and the word which tells us about the position of the girl is towards. Fine. So, towards again preposition. So, preposition relationships batate hain, noun, pronoun ya other words in a sentence and also tells us about the place and position of a noun or a pronoun. Hai na? Then, and old man is sitting under a tree. Hana? Again, old man ki position, kaun sa word bata raha hai? Under a tree. Hana? Tree again noun, old man noun, and under jo word hai, wo bata raha hai the place of old man in the sentence. Okay, so under again is a noun. Then, the kids are distributing chips among themselves. Now, what are the kids doing? Kids or chips again though noun hai
एंड वो क्या कर रहे हैं, दे आर डिस्ट्रीब्यूटिंग चिप्स अमंग देमसेल्फ. सो अगेन चिल्ड्रन, अमंग इज द प्रीपोजिशन, बट यू नीड टू नो द डिफरेंस बिटवीन अमंग एंड बिटवीन, बिकॉज बोथ आर प्रीपोजिशंस. बिटवीन हम कब यूज करते हैं बेटा, जब दो लोगों के बीच में कोई चीज हो, पर्सन है ना, और अ थिंग, तो हम बिटवीन यूज करेंगे. बट जब दो से ज्यादा के बीच में कोई चीज हो तो उसके लिए हम अमंग यूज करेंगे, है ना. सपोज अगर दो स्टूडेंट्स हैं, है ना, लेट्स से ऋषि और विष्णु, एंड उनके बीच में इफ यथार्थ सिटिंग, तो हम कौन सा वर्ड यूज करेंगे, यथार्थ सिटिंग बिटवीन विष्णु और ऋषि. सो जब दो लोगों के कोई बीच में है तो उसके लिए हम बिटवीन, और दो से ज्यादा है तो उसके लिए हम कौन सा प्रीपोजिशन यूज करेंगे, अमंग. देन ओ दैट बॉय fell off the tree. Now, oh, that boy fell off the tree. O double F off, again preposition. Then he fell on the grass. Again on preposition. The old man and other kids gathered around him. Now old man and other kids, again noun, unki position kaun sa word bata raha hai, around. So again around is the preposition. Thank God he is not hurt. Now he is leaning against. बेटा लीनिंग मतलब किसी भी चीज के सहारे या टिक के खड़े होने को हम लीनिंग बोलते हैं. The tree trunk. So leaning तो verb है, बट जो पोजिशन और प्लेस बता रहा है उस बॉय की, द वन हु फेल डाउन, दैट इज अगेन. सो अगेंस्ट इज अगेन प्रीपोजिशन. अ गर्ल इज ब्रिंगिंग वाटर फॉर हिम. तो बेटा इस लास्ट लाइन में फॉर इज अगेन द प्रीपोजिशन. सो यू कैन सी दैट preposition shows the relationship between a noun or a pronoun and other words in a sentence, and they also tells us about the position and place of a noun or a pronoun. Fine. Now all of you please look at the pictures given on page 82. You can see that there is a ball, and beta ball ki jo position hai wo ek box ke andar hai, है ना. एंड डिफरेंट पोजिशंस इंडिकेट द यूज ऑफ डिफरेंट पोजिशंस. सो प्लीज लुक एट द पिक्चर गिवन ऑन पेज नंबर 82, है ना. यू कैन सी कि एक बॉल है, वो एक बॉक्स के अंदर है, एंड बॉल की प्लेस विल टेल यू वेयर टू यूज विच प्रीपोजिशन. नाउ इन द फर्स्ट पिक्चर यू कैन सी दैट द बॉल इज इन और इनसाइड द बॉक्स, है ना. अगर कोई भी चीज अंदर है तो उसके लिए हम कौन सा प्रीपोजिशन यूज करेंगे बेटा, इन और इनसाइड. अगर कोई भी चीज सपोज बुक है ना, और अगर इफ आई थ्रो अ स्टोन और स्टोन इज बुक को पार करके दूसरी साइड निकलता है, तो दैट इज उसके लिए हम थ्रू, है ना. कोई भी चीज पार करने के लिए हम क्या बोलेंगे, थ्रू. लाइक सेकेंड पिक्चर में यू कैन सी दैट जो बॉल है वो ग्रीन कलर की बॉल, इट इज पासिंग थ्रू द बॉक्स, है ना. तो पार करने को हम क्या बोलेंगे, थ्रू. लाइक
टनल में व्हेन द ट्रेन मूव्स थ्रू द टनल, टनल एक साइड से घुसती है एंड दूसरे साइड से निकलती है, तो कोई भी चीज को क्रॉस करने को हम क्या बोलेंगे, उसके लिए कौन सा प्रीपोजिशन यूज करेंगे बेटा, थ्रू। देन दी थर्ड पिक्चर यू कैन सी दी रेड बॉल, वो बहुत सारी ग्रीन बॉल के सेंटर में है, एज आई सेड उसके लिए हम क्या यूज करेंगे, अमंग। देन दी फोर्थ पिक्चर है ना, रेड बॉल इज बिटवीन टू ग्रीन बॉल्स, तो जहां पे दो के बीच में है तो उसके लिए हम प्रिपोजिशन बिटवीन यूज करेंगे, जहां बहुत सारे के बीच में है उसके लिए हम प्रिपोजिशन अमंग यूज करेंगे। फाइन, बिहाइंड टू एवरी वन नोस, कोई भी चीज पीछे, जैसे द बोर्ड इज बिहाइंड मी, एंड इसके लिए हम ये भी यूज करते हैं, द टीचर इज स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ द बोर्ड, सामने भी यूज कर सकते हैं, बिहाइंड, डिपेंडिंग आपको क्या शो करना है। देन इन फ्रंट ऑफ है ना, सामने है ना, सो आई नो दैट ऑल ऑफ यू नो बिहाइंड एंड इन फ्रंट ऑफ। देन अलोंग है ना, अलोंग मतलब साथ में है ना, जब कोई दो चीजें साथ में है तो उसको अलोंग बोलेंगे। देन अक्रॉस, अक्रॉस यू कैन सी कि इट इज द रेड बॉल जो ग्रीन प्लैंक है उसके अक्रॉस जा रही है। देन अप टू एवरी वन नोस है ना, गोइंग फ्रॉम बॉटम टू टॉप। देन डाउन इज कमिंग फ्रॉम टॉप टू बॉटम। देन ऑपोजिट ऑल ऑफ यू नो, opposite direction है ना, then on something on top of it, then onto, onto means नीचे से ऊपर आना, and off, off you can see the position है ना, कि ऊपर से नीचे गिरने के लिए हम off use करते हैं ना। suppose आपने देखा है the mango fell off the tree, ऊपर से नीचे आया, तो उसके लिए हम off use करेंगे है ना। देन इनटू, इनटू में आप देख सकते हो जब कोई भी चीज एकदम बाहर से अंदर जाए है ना, सपोज यू आर गोइंग इनटू द रूम, तो आप बाहर से जब अंदर जाते हो तो उसके लिए आप कौन सा प्रीपोजिशन यूज करोगे, इनटू। देन आउट ऑफ, आउट ऑफ मींस कमिंग, किसी चीज से बाहर निकलना। फाइन, देन पास्ट यू कैन सी द डिफरेंस, एक प्लैंक के ऊपर एक कॉर्नर, सो दैट इज पास्ट, रेड बॉल आपका डायरेक्शन बता रही है, दैट इज पास्ट। नेक्स्ट टू, बाय, बिसाइड है ना, कोई भी चीज जब साइड में हो तो उसके लिए हम नेक्स्ट टू, बाय, बिसाइड, तीनों में से कोई भी प्रीपोजिशन यूज करते हैं। अगेंस्ट है ना, टिक के सहारे से, दैट इज नोन एज अगेंस्ट है ना। देन ओवर, ओवर इज कोई भी चीज जब ऊपर से क्रॉस करके आती तो उसके लिए हम कौन सा प्रीपोजिशन यूज करते हैं बेटा, ओवर। फ्रॉम टू मतलब एक साइड, एक जगह से दूसरी जगह के लिए हम फ्रॉम और टू यूज करते हैं। टूवर्ड्स मतलब गोइंग, उस उसी तरफ जाने के लिए हम कौन सा प्रीपोजिशन यूज करते हैं बेटा, टूवर्ड्स है ना। एट मतलब कोई पर्टिकुलर प्लेस पे, नियर ऑल ऑफ यू नो पास में, देन अंडर यू कैन सी नीचे है ना, ओवर ऑन टॉप ऑफ, देन बिलो, बिलो यू कैन सी, बिलो और अंडर में क्या डिफरेंस है, बिलो मतलब एकदम नीचे नहीं और नीचे, और अंडर एकदम नीचे, दिस इज द बेसिक डिफरेंस। ओवर एंड अबव में वही है कि ओवर ऊपर एंड अबव उससे और ऊपर, देन राउंड अराउंड तो चारों तरफ। फाइन, सो बाय लुकिंग एट द पिक्चर्स ऑफ एंड द प्लेस ऑफ द बॉल यू कैन यूज द प्रीपोजिशन। फाइन, नाउ टिप ऑफ द डे, प्लीज लुक एट द blue box, now you might be confused between above and over, over above and over में बेटा जो confusion है, now ये हम दूर करेंगे, and below and under, read the steps, now on suggest on the surface, suppose बेटा ये box है ना, और इसके ऊपर अगर है कोई चीज तो उसके लिए हम क्या यूज करेंगे, ऑन। फाइन, एंड अबव अगर है, सो सपोज दिस इज दी बॉक्स बेटा, इसके थोड़े ऊपर है तो उसके लिए ऑन, तो एकदम ऊपर, एंड अबव आप क्या देखोगे, ऊपर है तो इसके लिए हम अबव यूज करेंगे। फाइन, एंड फॉर ओवर, ओवर के लिए हम, व्हेन समथिंग इज वर्टिकली Above, मतलब वर्टिकली बॉक्स के ऊपर वर्टिकली है कोई चीज तो उसके लिए हम ओवर, मतलब एकदम ऊपर की तरफ, सामने की तरफ, उसके लिए वर्टिकली हम, के लिए हम प्लेस के लिए, नाउ यू कैन सी द डिफरेंस बाय लुकिंग एट द पिक्चर कि किसके लिए हम कौन सा प्रीपोजिशन यूज करेंगे, ऑन एकदम किसी चीज के ऊपर है ना, अबव
slightly over. And over कब use करेंगे? जब एकदम vertically थोड़ा ज्यादा, you can see the difference, है ना, कि on तो एकदम ऊपर है, above में थोड़ा कम ऊपर है, and over में एकदम vertically above है, तो उसके लिए हम over use करेंगे. And बेटा below, below के लिए हम suppose कोई चीज थोड़ी नीचे है उसके लिए हम क्या यूज करेंगे? बिलो. लेकिन अगर कोई एकदम वर्टिकली नीचे है, है ना, जब एकदम ये ओवर का ऑपोजिट होता है बेटा अंडर. फाइन. सो वर्टिकली अगर कोई चीज बिलो है, सो दैट फॉर दैट वी विल बी यूजिंग द प्रीपोजिशन अंडर. फाइन. सो नाउ लेट्स स्टार्ट विथ एक्सरसाइज वन, दैट इज सर्कल द prepositions in the following sentence. And each sentence has got a preposition. Now we need to identify the preposition and make a circle on it. Circle the prepositions in the following sentences. Now the first one. She is proud of her handwriting. She is proud of her handwriting. Fine. Now, in this sentence, she is proud of her handwriting. Handwriting or she, noun or pronoun ke beech mein, kaun sa word relationship bata raha hai? That is of. So make a circle on of, because of is the preposition. She is proud of her handwriting. First sentence mein preposition kya hai beta? Of. Then the second one. We should not quarrel with one another. We should not quarrel with one another. Now we again pronoun, है ना, और वन अनदर अगेन ये रिलेशनशिप कौन सा वर्ड बता रहा है कि आपस में हमको नहीं लड़ाई करनी चाहिए. सो द प्रीपोजिशन इज विद. मेक अ सर्कल ऑन विद. फाइन. सो वी शुड नॉट क्वारल विद वन अनदर. द थर्ड वन. व्हाई डिड यू come late from school? Now, why did you come late from school? You or school के बीच में जो relationship है वो कौन सा word बता रहा? That is from school. So make a circle on the word from. So why did you come late from school? इसमें preposition कौन सा है बेटा? From. Then the fourth one. He came and sat beside me. है ना? Position कौन सा word बता रहा है बेटा? He और me के बीच में, that is beside, है ना? ये position बता रहा है कि where did he say beside me? So beside is again the preposition. Then the fifth one. What did you hide behind your bag? है ना? So अब कौन सा word position बता रहा है? कोई भी चीज की something that you have hidden, where
उस प्लेस क्या बता रहा है, सो दैट इज बिहान. सो मेक अ सर्कल ऑन दी वर्ड बिहान, है ना. फर्स्ट वन, शी इज प्राउड ऑफ अ हैंडराइटिंग, मेक अ सर्कल ऑन ऑफ, दैट इज द प्रीपोजिशन. सेकेंड, वी शुड नॉट क्वारल विद वन अनदर, मेक अ सर्कल ऑन विद, दिस इज द प्रीपोजिशन. थर्ड, व्हाई डिड यू कम लेट फ्रॉम स्कूल, मेक अ सर्कल ऑन द वर्ड फ्रॉम, दैट्स द प्रीपोजिशन. फोर्थ, He came and sat down beside me. Make a circle on the preposition beside. Then, fifth one, what did you hide behind your back? Make a circle on the preposition behind. So, I'm sure all of you must have done. Now, I'm going to erase this and write the sixth sentence. The sixth sentence is leaves fell off the trees. Now, leaves की position, leaves और trees के बीच में कौन सा word relationship बता रहा है, कहां से leaf गिरी, Off the trees. So again, off is the preposition. Make a circle on the word off as this is the preposition. Seventh, don't gather around the patient. Which is the preposition in this? Around. Around the patient, है ना. So patient को मत, उसके आसपास मत घेरा बनाओ. So around is the preposition. Then the eighth one, he sat at the table. He sat at the table and completed his work. Now, he की position, he और table के बीच में कौन सा word relationship बता रहा है, at. So, make a circle on the word at. He sat at the table and completed his work. Now, the ninth one, it is quarter to two. It is quarter to two by my watch. In this children, by is the preposition. Please encircle the word by. Then the tenth one. They stayed at village during holidays. They stayed at the village during holidays. They और village के बीच में बेटा कौन सा word रिलेशनशिप बता रहा है, एट. सो एट इज द प्रीपोजिशन. विद दिस वी हैव फिनिश्ड द फर्स्ट एक्सरसाइज ऑफ यूनिट 18, प्रीपोजिशंस. आई विल रिवाइज इट एंड देन आई एम गोइंग टू इरेज. द सिक्स्थ वन, लीव्स फेल ऑफ द ट्रीज, मेक अ सर्कल ऑन द वर्ड ऑफ, दैट्स द प्रीपोजिशन. सेवन, डोंट गैदर अराउंड द पेशेंट, अराउंड इज द प्रीपोजिशन चिल्ड्रन, प्लीज मेक अ सर्कल ऑन द वर्ड अराउंड. Then the eighth one, he sat at the table and completed his work. At is the preposition. Ninth, it is quarter to two by my watch. Encircled by, that's the preposition in the ninth sentence. And they stayed at village during holidays. Please encircle at. Fine. So, with this we have finished exercise one. And now I'm going to erase this and start with exercise two. Exercise 2, that is, choose the correct options and fill in the blanks. There are two prepositions given in the bracket and we need to choose the correct one and
fill in the blanks till then. Fine. So, exercise 2. Choose the correct options and fill in the blanks. Now the first one, we need to choose the correct option and fill in the blank. The train stopped dash, and the options are at, oblique, in the platform. The train stopped. Now, at and in difference क्या? If you look at the picture, children, है ना? At हम कब use करते हैं? In तो मतलब किसी के अंदर. But the train stops at the platform. So we will be choosing at. Right, at in the first blank, है ना? You can look at the picture given on page at 82. So you'll come to know कि हमको क्या use करना है at. Train platform पे रुकती है. है ना, प्लेटफॉर्म में अंदर नहीं घुसी. ट्रेन स्टेप्स एट द प्लेटफॉर्म. सो वील बी यूजिंग एट इन द फर्स्ट ब्लैंक. सेकेंड, सुमन इज फॉन्ड, फॉन्ड मतलब यू लाइक समथिंग, फॉन्ड डैश ऑन ऑब्लिक ऑफ चॉकलेट्स. है ना, तो ऑन तो कोई चीज ऊपर होती है उसके लिए यूज करते हैं, और कोई चीज पसंद है उसके लिए हम कौन सा प्रीपोजिशन यूज करेंगे? ऑफ. सो राइट ऑफ इन द सेकंड ब्लैंक, सुमन इज फॉन्ड ऑफ चॉकलेट्स. देन द थर्ड वन, द टीचर वेंट डैश इन oblique into the stuff. Now the basic difference between in and into is, children, in तो मतलब कोई चीज अंदर, और जब कोई चीज बाहर से अंदर जाती है उसके लिए हम कौन सा preposition use करते हैं? Into. So the teacher went into the stuff. जब बेटा कोई भी चीज बाहर से अंदर जाती है ना, जैसे इफ यू थ्रो अ स्टोन, है ना, अगर यू स्टैंडिंग से लेट्स से एट द बैंक ऑफ द रिवर, एंड इफ यू पिक अप अ स्टोन और अ पेबल एंड यू थ्रो इनटू इट, तो आप उसके लिए क्या करोगे? इनटू यूज करोगे. जब कोई भी चीज बाहर से अंदर जाती है तो उसके लिए हम कौन सा प्रीपोजिशन यूज करते हैं? इनटू. सो द टीचर वेंट इनटू द स्टाफ रूम. नाउ द फोर्थ वन, प्लीज chop the vegetables dash, the options are with, oblique, by a knife. Please chop the vegetables with a knife, है ना, with मतलब knife से उनको chop करो, cut करो. So write with in the fourth one. Then the fifth one, the vegetables were chopped dash again with or by, जैसे हमको एक चूज करना है, by mother, है ना. अब किसने किया?
तो उसके लिए हम कौन सा प्रीपोजिशन यूज करते हैं? बाय। और किससे करना है? उसके लिए हम विद यूज करते हैं। सो द वेजिटेबल्स वर चॉप्ड बाय माय मदर, है ना, जो बताता है किसने किया उसके लिए बाय, और किससे करना है उसके लिए विद। फाइन। सो चिल्ड्रन, आई हैव एक्सप्लेन द फर्स्ट फाइव फिल इन द ब्लैंक्स ऑफ एक्सरसाइज टू, एंड दैट्स ऑल फॉर टुडे। प्लीज चिल्ड्रन, लुक एट द पिक्चर गिवन ऑन पेज नंबर 82 केयरफुली, सो दैट यू कम टू नो द करेक्ट यूज ऑफ प्रीपोजिशन, दैट फॉर विच प्लेस इन पोजिशन यू नीड टू यूज विच प्रीपोजिशन। दैट्स ऑल फॉर टुडे चिल्ड्रन। विद दिस आई विल बी एंडिंग माई टूडेज वीडियो, एंड आई विल बी कंटिन्यूइंग द रेस्ट ऑफ द एक्सरसाइजेस इन माई नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू स्टूडेंट्स, हैव अ गुड डे अहेड।